भाई एक मरीज आया है, ये देख ले। ये किंग शामू है, बीमार हो गया बुरी तरीके से, बिल्कुल कागज हो गया, मुंह वो सारा पक गया था इसका। कुछ कदरे बेहतर है, मुंह आँख एक तरफ से ख़राब हुई हुई है, अभी पूरा मुंह यहाँ से सूज गया था। अब आँख मुंह तो सही हो गया थोड़ा बहुत, और आँख की ये पोजीशन है। और कोई दवाई सही बताएं। जेंटासिन ना मेरे को रात को बताई थी उन्होंने, तोकीर भाई ने, वो मैंने रात को लगाई एक डोज और एक डोज अभी दी है। मुर्गे की हालत ये कि बिल्कुल कागज़ होगा। भाई कोई सही दवाई बताएं तो इसका आगे इलाज करूं। बिल्कुल ये हड्डी वड्डी देखो पूरी बाहर आ गई है। ये देखो पैरों पे भी सही खड़ा नहीं हो पाता है, गिर जाता है, मतलब बैठ जाता है, पैरों पे बैठा रहता है। अच्छा 2 डोज लगा चुका हूँ मैं, एक रात को लगाई और एक अभी डोज लगाई। जेंटासिन